अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, शमशेर अली आपकी खिदमत में हाज़िर है और उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल और करम शुक्र के साथ आप भी ठीक होंगे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं रेस्टोरेंट स्टाइल में चिल्ली चिकन की रेसिपी और इसमें कौन कौन सी चीज़ डाली है हम आपको बताएंगे। आप हमारी वीडियो को दोस्तों के शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सकें। तो आइए करते हैं शुरू और बताते हैं आपको ये चिल्ली चिकन कैसे बनता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आइए करते हैं शुरू। ये एक जो फुल चिकन है 1 किलो का, हमने उसको चिकन को बॉयल करके उसके जो बोनलेस है वो अलग कर लिए हैं, जो हड्डी है वो फेंक दी हैं। अभी ये बोनलेस चिकन है और इसके साथ ये अदरक लहसुन का पेस्ट है। ये 2 मीडियम साइज़ की कटी हुई शिमला मिर्च हैं, कैप्सिकम, और ये 3 टमाटर हैं मीडियम साइज़ के और 4-5 हरी मिर्ची कटी हुई। ये 3 प्याज हैं मीडियम साइज़ कटे हुए। और जो मसाले हैं उसमें धनिया पाउडर है 1.5 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च है, 1.5 चम्मच नमक है, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच गरम मसाला और 1 चम्मच धनिया पाउडर। अभी हम ये सारा सामान जो आपको बता दिया है ये हम इसमें डालेंगे। सबसे पहले जो है कढ़ाई हमने ऊपर रखी है, इसमें ऑयल डालेंगे। चूल्हा जला लिया, कढ़ाई हमने ऊपर रखी है, तकरीबन 1 से 1.5 कप जो है ऑयल डालेंगे इसमें, कुकिंग ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो गया, अब इसमें प्याज डालेंगे हम। प्याज जो है वो हमारा ब्राउन हो गया, हम इसे अब अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। इसको 2 से 3 मिनट भून लेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे हम ये हरी मिर्चें और टमाटर। अब जो है इसके साथ ऐड करेंगे हम जो कटी हुई शिमला मिर्चें हैं वो। और इसके बाद ऐड करेंगे ये जो मसाले आपको हम बताए थे, नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला वगैरह सब जो है, इसको सब एक साथ ऐड करेंगे। और अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद जो मसाले को 4 से 5 मिनट जो है वो इसको भून लेना अच्छी तरह। ये जो मसाला है इसको अच्छी तरह भून लेना ताकि कैप्सिकम भी जो वो भी नरम हो जाए, गल जाए। क्योंकि चिकन जो है वो थोड़ा सा बाद में ऐड करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी उबाल के रखा है हमने, तो उसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि जो उबला हुआ चिकन है। इसी को थोड़ा सा ज़्यादा 5-7 मिनट भूनने के बाद ऐड करेंगे उसको। थोड़ा सा जो है वो पानी ऐड करेंगे इसमें। मसाला जो है वो काफ़ी हद तक जो है हमने भून लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे चिकन।
चिकन जो है इसको ज़्यादा टाइम नहीं देना है, करीबन 3 से 4 मिनट, क्योंकि चिकन जो है ऑलरेडी उबला हुआ है, इसलिए इसको थोड़ा ही भूनना है मसाले के अंदर और ये तैयार हो जाएगा 3 से 4 मिनट में। अल्हम्दुलिल्लाह जो चिल्ली चिकन है हमारा तैयार हो गया। चूल्हा हम बंद कर देंगे और इसको करेंगे अभी डिश आउट। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा तैयार हुआ है, बहुत ही खुशबू आ रही है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगली वीडियो तक शमशेर को दीजिए अल्लाह ताला आप सबको आखिरत और दुनिया की तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए। अगली वीडियो जो है रेसिपी उसके आने तक शमशेर अली को इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम।